Hello and welcome to the new edition of Education Plus. India is celebrating its 77th Independence Day. But for a long time, one question always arises, that is education independent in India? And to talk on this, we have our distinguished guest, Principal, Edify World School, Dehradun, Ms. Harleen Kaur Chaudhary. Welcome to the studio. And Advocate Pankaj Holkar, Chairman, Holkar Educational Trust. You both are invited in our studio and we welcome you. To continue this topic and to discuss on this, I'll ask Principal Edify World School, Ms. Harleen, that is this question which always arises in everybody's mind, the education in India is independent? Education in India is a very important part of India's progress. But unfortunately, I would say education is not purely independent. Reason being that there are many factors that affect the education in India. We can talk about parents, we can talk about the society, we can talk about the peer pressure. So there are many factors that affect the decisions of the students. And sometimes there's a lot of pressure from the family, which causes the decision of the student to falter. And that's the reason why I would say that purely education cannot be termed as independent. Okay. Holkarji, as ma'am has said, there are few factors. And the main factor is the pressure or the effect of the family on students. Is it right? विषय आपने बहुत अच्छा चुना है आज के लिए और आज चूँकि हम 77वीं स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं और 77 साल होने के बाद अगर यही क्वेश्चन आता है हमारा कि हम इंडिपेंडेंट हैं लेकिन एजुकेशन इंडिपेंडेंट नहीं है तो हमें बड़ी सोचने वाली बात है हमारे लिए. और जैसा हरलीन मैडम ने कहा है कि अगर हम आज़ाद नहीं हैं, अगर हम इस भाव से आज़ाद नहीं हैं कि एजुकेशन को हम किसी तरह से फ्री करें और ये स्वतंत्रता बच्चों को दें कि वो अपने आने वाले कल को किस तरह से संवारेंगे, तो इसमें मुझे लगता है कहीं ना कहीं हमें वापस से सोचने की ज़रूरत है. क्योंकि ये बहुत बड़ा विषय है, इसमें बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हैं. जैसा मैडम ने कहा कि बहुत सारी चीज़ें हैं, पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, स्कूल है, गवर्नमेंट है, बहुत सारे एजेंसीज इन्वॉल्व हैं इसमें. बट माय क्वेश्चन इज अगेन द सेम एज मैम हैज सेड, इज फैमिली are the parents directly affects the choice of the student? पेरेंट्स का देखिए दो चीज़ें हैं. ये अगर हम माने कि हाँ पेरेंट्स अफेक्ट करते हैं बच्चों के आने वाले भविष्य को, तो डेफिनेटली पैदा होने से लेके और चूज़ करने तक उनको अपना, या तो उन्हें कोई भविष्य में कोई कोर्स चूज़ करना है या कोई आपको कोई लाइन चूज़ करनी है, पेरेंट्स इज़ ऑलवेज ए गाइड टू द स्टूडेंट्स. लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है कि क्या पेरेंट्स को भी पता है जिस विषय को बच्चा लेना चाहता है, क्या उस विषय के बारे में पेरेंट्स को इन्फॉर्मेशन है? क्योंकि अधिकतर देखा गया है हम सब उस समय के हैं जब हमारे पेरेंट्स हमें सिर्फ साइंस और केमिस्ट्री, फिजिक्स और मैथमेटिक्स और इसके अलावा या तो डॉक्टर बनना है या वकील बनना है या फिर कोई एक सरकारी ऑफिसर या आईएएस वगैरह बनना है. लेकिन आजकल जो समय बदला है और एजुकेशन में बहुत सारे बदलाव हो रहे हैं, आगे होंगे भी, तो ये इम्पॉर्टेंट है कि पेरेंट्स ये जाने कि आने वाले भविष्य में किस तरीके के जॉब्स आने वाले हैं, बच्चों को क्या फील्ड चूज करना चाहिए. तो यहाँ पे बात आती है, जैसे अभी आपने कहा कि देर इज अ लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग. मैम, आई आस्क यू, इज देर इज अ गैप और द लैक ऑफ द काउंसलिंग, इज इट मेन द फैक्टर वी आर टॉकिंग अबाउट, इज द काउंसलिंग विच वी आर लैकिंग बिटवीन द पेरेंट्स एंड द स्टूडेंट? See, there are many factors. It is definitely the information that the parents lack, because they know only a couple of streams. They want their children either to become doctors or engineers or, scientists. As sir said, there are various more avenues which the child can explore. Also, I feel that parents do not want to acknowledge the talent of the child. Sometimes a son or a daughter would be a wonderful singer, or he can do comparing, he can be very good with the camera, but then the parent doesn't believe that this will give him a secure future. So definitely there is lack of information, and they also have lack of belief.
they do not believe these upcoming streams because they know that okay, my son is a doctor, so I know my son will have a bright future. And also, there is one more factor, which is the status symbol, because they want their children to be acknowledged and known by a certain profession. And they think that if they give them something which is out of the box, probably they will not be acknowledged in the society as well. So definitely there is a status symbol factor that is also is there. Symbol yes. Mr. Holkar, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि क्या यहाँ पे स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है उस पेरेंट यानी अभिभावक और बच्चे के बीच के इस गैप को कम करने में? हाँ, डेफिनेटली देखिए, स्कूल हमेशा ही रिस्पॉन्सिबल रहा है बच्चे के फ्यूचर को बनाने में. और स्कूल एजुकेशन जो है बड़ा इम्पॉर्टेंट पार्ट है किसी एक व्यक्ति के पूरी ज़िंदगी का. जो 12 साल रहते हैं वो बड़े इम्पॉर्टेंट रहते हैं और वहाँ से ये तय होता है कि बच्चा किधर जाएगा. और अगर पेरेंट्स भी उसको उसको एक्नॉलेज करें और उस तरह से अपने आप को अपडेट करें तो डेफिनेटली वो होगा. और स्कूल की जिम्मेदारी जो है वो डेफिनेटली इतनी ज़्यादा है कि वहाँ पर हमें काउंसलिंग की ज़रूरत है बच्चों को भी और पेरेंट्स को भी साथ ही साथ, कि दोनों एक साथ करें और एक ही सिंक्रोनाइज होकर एक डायरेक्शन में मूव करें. तो मुझे लगता है कि बच्चों को जो उनकी डिज़ायर्ड जो आने वाले समय में, बच्चे आजकल बहुत सारी चीज़ों को लाइक करते हैं, जैसे मैडम ने कहा समबडी इज़ इंटरेस्टेड इन सिंगिंग, समबडी इज़ इन डांस, समबडी इज़ इन अदर फील्ड. बहुत सारी फील्ड आ रही हैं और आएंगी आने वाले समय में, आने वाले 30 सालों में या 20 सालों में जो भविष्य दिख रहा है वो, उसमें स्कूल की जिम्मेदारी बहुत बनती है और ये एक्नॉलेज्ड है. ये It's seen in the schools also that school also focus on the technology, science and the commerce part. But as you said, ki there are other avenues also, the field like entertainment, the singing, dancing and so on. Nowadays, do you think school promotes these students to make their career? I would say that the scenario is changing. But it hasn't changed completely. So we are progressing towards acknowledging these children. And I would say that here at Edify World School, we make a conscious effort to recognize such talents and then to take them forward. Here, as Sir said, you know, the collaboration between the school and the parents becomes extremely important. Because the parent also needs to understand what their child is capable of. Without the family support, any help rendered from outer sources will not take the child forward. So it is the mother and the father who become the, you know, spillers of strength for their children. And schools definitely are starting to acknowledge, and I feel they should promote these children because our children are hugely talented. They have so many aspects in their personalities which probably we are not able to explore. So it is time now to acknowledge these children and take them forward because the world belongs to them in the future. Mr. Holkar, बहुत अच्छी बात कही है, लेकिन यहाँ पे एक बात फिर आती है जब स्कूल की बातें आती है, because school is the institution to deliver the education, the main part. School क्या number game पे असल में, जहाँ तक स्कूलों की बात आती है, the independence of the education that we are talking about, क्या number marks पे ज़्यादा ध्यान देता है? देखिए, ये क्वेश्चन जो है बड़ा टिपिकल है इसको आंसर करना. और अब डिप्लोमेटिकली बात करूं तो यस, पेरेंट्स और स्कूल दे बोथ स्ट्रेस ऑन द नंबर्स. मैं कहूंगा कि पिछले 30-40-50 सालों से ये नंबर गेम चला आ रहा है और मेरा मानना है कि ये नंबर गेम की वजह से बहुत कुछ हमने खोया है. और हमें अगर इसको ठीक करना है तो ये हमें सोचना पड़ेगा, अपनी सोच को बदलना पड़ेगा, जिसमें पेरेंट्स सबसे पहले आते हैं, स्कूल का भी नंबर उसमें सेकंड आता है. अगर हम अपनी सोच बदलेंगे, क्योंकि नंबर ज़रूर अच्छे आने चाहिए ये मैं मानता हूँ, लेकिन क्या बच्चे के टैलेंट के साथ हम क्या कोई समझौता कर रहे हैं? क्या बच्चे को जो उसको चाहिए, जो उसका, जो उसको खुशी देता है? मुझे एक चीज़ मालूम है कि अगर आपको कोई चीज़ खुशी देती है तो वो आपकी ज़िंदगी में आपको आगे ले जा सकती है. तो इम्पॉर्टेंट ये है कि आप अगर खुशी आपको मिलती है, आप उस चीज को फॉलो करें और डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी. ओके, अभी जितनी भी हमारी बात हुई है टू द प्रिंसिपल एंड द चेयरमैन, दे हैव सेड वन थिंग, वी आर प्रोग्रेसिंग, वी आर बिकमिंग इंडिपेंडेंट, बट स्टिल देयर इज अ प्रॉब्लम दैट आर एजुकेशन
एजुकेशन इन इंडिया इज स्टिल नॉट इंडिपेंडेंट. थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग द स्टूडियो. थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग अस.